सुबह के सारे काम निपटाने और ब्रेकफास्ट के बाद बारी थी फरमाइशें पूरी करने की। तो सबसे पहले बनाया लीची का जूस, जो घर में सबको बहुत पसंद आया। इसके बाद मैंने बनाया केले की सब्जी, जो कि थोड़ी डिफरेंट तरीके से मैंने बनाई और वो भी सबको अच्छा लगा। यानी आज मेरी सारी रेसिपीज़ को पास किया गया। उसके बाद राइस को थोड़ा डिफरेंट यानी मैंगो राइस बनाया और अच्छा लगा। फिर ये एक रिपोर्ट करना था पौधे को, बहुत दिन से बिल्कुल इसमें ग्रोथ नहीं हो रहा था, तो इसे मैंने अब दूसरे गमले में रिपोर्ट किया, थोड़ा सा अच्छा खाद पानी दिया। फिर बर्तन धोने और किचन का काम करने के बाद छत पे गई और पौधों को पानी दिया। रात में डिनर में बनाया भिंडी और चटनी, साथ ही भुने हुए मिर्च।